हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने नोकिया G42 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले ना आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा छोटा सा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है। रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। ऐसे बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की कमियाँ जो है वो दूर हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ बातों का और भी ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों, आपको ये भी आपको ध्यान रखना है कि आपके जो मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ है, ये आपको चेक करना है कहीं दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड तो नहीं है। अगर ये आपके फ़ोन का ब्लूटूथ दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आएगी। इसे आपको बंद कर देना है ब्लूटूथ को। ठीक है, और ये भी आपको चेक करना है कि आपके फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड होता है, ये आपका कहीं चालू तो नहीं है। अगर ये आपका चालू है तो इसे भी आपको बंद करना है। आपको ये भी चेक करना है कि आपके फ़ोन का जो साइलेंट मोड होता है, कहीं ये एक्टिवेट तो नहीं है। अगर आपके फ़ोन का साइलेंट मोड एक्टिवेट है तो इसे भी आपको हटा देना है साइलेंट मोड से। ठीक है, अब ये भी चेक करना है कि आपके फ़ोन का जो डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग होती है, अगर ये भी आपकी चालू रहती है तो इससे भी आपके फ़ोन में जो है स्पीकर की साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग भी यहाँ से स्टेटस बार से बंद कर देनी है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको कुछ और भी प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, आपको अपने ना मोबाइल फ़ोन का एक बार जो है सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में भी कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेटेड है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले ना मोबाइल फ़ोन का आपको इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। ठीक है, सेटिंग पेज को ओपन करेंगे तो आपको सबसे नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम का, इसे आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम अपडेट का, इसे आपको टैप करना है। ठीक है, अब इसके अगले पेज में आपको सिस्टम अपडेट के इस पेज में अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आपको एक काम और करना है। देखिए दोस्तों, आपके फोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फोन के स्पीकर में जो है धूल मट्टी थोड़ी बहुत जमा हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे स्पीकर से साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने स्पीकर को जो है ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स है वो डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर बिल्कुल खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, हल्के हाथ से साफ करना है। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पर आपको आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फोन को रीसेट करना है। देखिए, आपको अपने फोन को रीसेट ना तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको अपने फोन को रीसेट करना है। अदरवाइज आपको अपने फोन को रीसेट करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ठीक है, मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे आपको टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातें ध्यान रखनी है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आपको किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लेना है या उसका बैकअप ले लेना है। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए सारे आपको यूज करने हैं, तो आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी अगर आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।